कालू भाई की जार तो ऐसे बज रही है जैसे बकरी कर रही है। किस में बढ़ जाए गाइस अभी फिलहाल गाड़ी गुड़ी भर कर अभी चलते हैं वहीं पर। और इस गाड़ी को अभी रिताना है भाई, फिर भरना है भर गट्टों को, मतलब पहले रिताना है इसको फिर दोबारा भरनी गाड़ी। तो गाइस 5 बज चुके हैं, घंटा एक बचा अभी। गाइस गुड मॉर्निंग, वेलकम टू न्यू ब्लॉग। जो कि गाइस आज सुबह से हम कहाँ पर आए थे और कहाँ पर आने के बाद भाई अब 3 साढ़े 3 हो चुके हैं और हमारा काम ख़त्म हो गया। हमने 2 नीम भरे हैं और नीम भरने के बाद 2 नीम क्या 2 पिलर भरे हैं। 2 पिलर भरने के बाद अभी ये जो गाड़ी है ना, ये देखो ये गाड़ी दिख रही है ना आपको, इस गाड़ी को सरसों की भर के ले आनी है पूरी फुल टोकी काट कर भाई। गैस फुल वहाँ यहाँ से लेकर इतनी फुल टोकी कटेगी इसके ऊपर। गैस ये है 4x4, ये 4x4 है। इसके साइड में नहीं लिखा हुआ नहीं है, नहीं कई गाड़ियों के साइड में है ना, यहाँ पर 4x4 लिखा होता है पर इसके नहीं है भाई। गैस ये अंदर से ऐसी है। गैस फिर भरकर लेकर आने के बाद हमें ना यहाँ पर रितानी गाड़ी गाड़ी को रिता कर फुल दूसर भरनी दोबारा। ये इधर मिस्त्री लगे हुए हैं, वो जो होती है ना पिल्लर उसका वो फ्रेम बनाने के लिए। ये देखो फिर ये के टुकड़े काट लिए और उधर आ रहे हैं हैदराम जी, ये देखो कुल्हाड़ी लेकर आ रहे हैं। मिस्त्री को दे दी कुल्हाड़ी और यहाँ पर इन्होंने बनाया सांचा। गाइस अभी चाय आ गई है, वो लेकर आ रहा है कालू। ये कमरे के अंदर चला गया, अरे अंदर के लेन उड़ गयो ले आजा बाहर आजा। वाह भाई ये तो ट्रेन में लेकर आ रहे हैं गाइस। हमारे यहाँ सदा ही जो हम काम लग रहे हैं ना, हमें चाय ऐसी आती है। कई बार मैं लेकर आता हूँ, कई बार मेरा भाई, और इस बार तो कालू है। थैंक यू कालू, सना बेटा बुआ है। कितना फ्लोर से किंगा तेरे में किंगा मेरे के फॉलोवर गाइस मिस्त्री जी पूछ रहे हैं भी तेरे मेरे यूट्यूबर है इंस्टाग्राम पर। यूट्यूबर पहला तो मेरे ने दूसरा यूट्यूब चैनल पर 1500 सब्सक्राइबर है। अब एक नया यूट्यूब चैनल बनाया मैं 20 पर 19 है। वो 15 यूट्यूब डिलीट कर दिया केड़ा के बात है। टाइम थोड़ा साथ पी लेने दे कुंटल की बोरी है इधराम जी। गैस फिलहाल हमने पी लिया चाय और अभी चलते हैं। 5 साग के ले ले चाहिए ओ नपले गाड़ो। ये स्टैंड है कांटे का। गाइस फिलहाल अभी खोल रहा हूँ मैं गेट और अभी बाहर काटते हैं गाड़ी। और साथ में कालू भी आ रहे हैं। आजा कालू। ला अभी घुमा लिए गाड़ी आगे, कालू आगे बैठे पीछे है कालू बैठ कालू दबा दे बैठ। एक दो तो लार खड़े थे। अरे यहाँ ना करो यार, अरे बिठा लियो यार, थोड़ी दूर के जाना कर चढ़
गाइस फिलहाल कालू कह रहा था कि मैं आगे बैठूंगा तू पीछे बैठ देना, और हम दोनों भी पीछे ही बैठे हैं। गाइस गाड़ी में बैठ चुके हैं और अभी वो सरसों ले चलाएंगे। सरसों लेकर आनी है, कितनी 40 कुंटल लगेगी गाइस, 40-45 इतनी ही है, और वहाँ से लेकर आनी है और यहाँ पर उतार दोबारा भरनी है गाड़ी को। इस फिलहाल हम आ चुके हैं जहाँ से सरसों को मतलब भरना था ना, ये गाड़ी भरनी थी, वहाँ पर आ चुके हैं। और भैया अभी फ़िलहाल लगा रहे हैं बैग, भाई किसी के घर में से भरनी है गाड़ी। गाइस अभी फ़िलहाल लगा रहे हैं बैग, कालू ने और साहिल ने गेट खोल दिया है। अभी फ़िलहाल जो चाह रहे हैं गाइस, गाड़ी फुल फाइनल ब्रीच चुकी है भाई। अभी सरसों और चीनी थे सभी तुल गए। अभी काला मिल रहा है कांटा, काला भाजी मिल रहा है कांटा। एक टोर पड़ेगी गाइस। इस भैया ने मार्कर से ना अपनी मूछें बना ली थी भाई, बंद कर दिए हुए गट्टो। ये देखो गाइस, बोरियों से के वजन से इसकी टेर में जो हवा है ना वो बहुत कम है भाई, बहुत ज़्यादा कम है। हमारे कालू भैया की इतनी गरीबी बहुत है। ये है जो कि छुरी सी, जो कि ये गट्टों में मार कर ऐसे, और उसमें पता करते हैं कैसे भी मतलब बीज है जो सही है। सही है, थोड़ा रेत तो है, कोई नहीं, 2-3 किलो रेत तो कम करते हैं। रेत बहुत है, बस झाड़ ले गया क्या तेरी। गाइस ये देखो सरसों को साफ करने के बाद गट्टे भरे हैं। कालून बड़ी तीस लागे, कालून बड़ी तीस लागे। गाइस हमने छुरी मार के भाई गट्टों में ये देखो मोटी छोले काट दिए हैं। कालू भाई की जार तो ऐसे बज रही है जैसे बकरी कर रही है। केस में बढ़ जाए भाई लगा दे इन कौन आ गई, सीधे रख दे। तू गाड़ी में बैठा, मैं बैठूंगा, चढ़ जा गाड़ू पर, चढ़ गया ना। गाइस अभी फिलहाल गाड़ी गुड़ी बंद कर अभी चलते हैं वहीं पर, और इस गाड़ी को अभी रिश्ता ना भाई भरना है, भर गट्टों को मतलब पहले ताना है इसको, फिर दोबारा भरनी गाड़ी। तो गाइस 5 बज चुके हैं, घंटा 1 बच्चा अभी। चलो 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 गाइस आगे से आ रही है बस भाई। अपना ड्राइवर जिंदाबाद। गाइस कालू भैया कह रहे हैं कि इन गट्टों को उतारने में बहुत दिक्कत आएगी भाई, ये पंगा ही है। ये ना भाई अपना काम ला जा, ठीक है नहीं। ओए मार दे एक में राग दिया तूने मैं। गाइस जहाँ से हम मतलब ये गट्टे ढो रहे थे ना गाड़ी में, तो उन्होंने पूछा था चाय के लिए, तो भैया ने ना कर दिया। तो कालू कह रहा है कि उन्होंने तो चाय नहीं पिलाई। बात तो चाय के यार बनाया खाना पर बंदा ही नहीं बन ना करती हो हैं। कालू ओ कालू भाई वीडियो बनानी
बढ़िया बात है, गलत बात है? बता सही। गूगल वहाँ पे बात करनी है, वे सारा बैठे बैठे हैं। ये अभी फिलहाल होगी एंटर। हाँ सही है, सोती सर। सौ 4 साल भाई ये बच्ची जान आ रही है रखी। तो गाइस आ गए हैं फिलहाल घर। तो गाइस थैंक यू फॉर वॉचिंग ब्लॉग को लाइक कर देना है, ऐसे ब्लॉग देखनी है हमारी।